हेलो एंड वेलकम एवरीवन, माय सेल्फ भाग्यश्री। टुडे वी आर गोइंग टू कंटिन्यू आवर टॉपिक दैट इज इलस्ट्रेशंस ऑफ सीएमए फाइनल पेपर नंबर 14 एसएफएम। टॉपिक इज म्यूचुअल फंड। वी हैव सॉल्व अप टू क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 24 वी विल सॉल्व एट द एंड ऑफ द दिस वीडियो सीरीज। ओके, नाउ वी विल सॉल्व इलस्ट्रेशन नंबर 27 एंड 28 इन दिस वीडियो। ओके, सो गार्गी लिमिटेड हैज़ प्रमोटेड एन ओपन एंडेड इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम इन 2004 with a two plans, okay, dividend reinvestment plan that is plan X and a bonus plan that is plan Y, okay, face value of the units was rupees 10 each, okay, this is just a face value and plan was started in 2004, P and Q invested 5 lakh each on 1st April 2006, okay, plan was started in 2004 but our investors that is Mr. P and Q have invested into 1st April 2006. Okay, so just remember this date to calculate the time period, okay, respectively in plan X and Y. It means Mr. P has invested in plan X and Mr. Q has invested in plan Y, okay, when the NAV was 42.18 for plan X. okay, NAV yani ki opening NAV jab un log ne invest kiya tha tab kitna tha, okay, that is NAV 0, right? So 42.18 that is for plan X and plan Y के लिए 35.02 था, okay? P and Q both redeemed their units on 31st March 2013, okay? उन्होंने redeem कर दिया उनका units, okay? 31st March 2013 को, यानी कि क्या उन्होंने sell कर दिया, okay? उसके बाद क्या particulars of a dividend and bonus declared on these units over a period were as follows. Obviously, first plan is the dividend reinvestment plan. So, this is for first plan, that is plan X. And bonus plan is second plan, that is plan Y. So, this is for plan Y. And these are the NAVs, that is plan X and plan Y. Okay, question is very simple and I think it is important from the exam point of view also. We are having two questions in this pattern. Okay. You are required to calculate the annual return. Annual return पूछा है P and Q का. After taking into the consideration the following information. First of all, security transaction tax that is 2% on the redemption. After that, liability of a capital gains to the income tax. Okay, long term capital gains it is exempted. Okay, so it's not relevant for us. It is exempted, so no calculations there for long term capital gain. After that, short term capital gain that is 10%. Okay, short term capital gain is 10%. If your book is old, then here says percentage and all those given. But in the updated book, there is only up to 10%. Okay. Now we have to calculate the number of units, right? So first of all, here question number 27, plan X. Okay, plan X. First of all, we will calculate for plan X and then we will go for plan Y. So plan X, dividend reinvestment plan. Okay, amount invested. That is given in the question, that is rupees 5 lakh and NAV 0, यानि कि opening NAV, जब Mr. P ने invest किया था, तो NAV कितना था, 42.18, okay, so वही लिखा हुआ है, this is the total investment and this is the NAV, so I want number of units, because number of units are not mentioned in the question, so we have to calculate, so opening number of units, यानि कि number of units purchased, that is amount invested divided by NAV 0, so amount invested is rupees 5 lakh, divided by NAV at the time of purchase, that is opening NAV 42.18. So 5 lakh divided by 42.18, it is 11,853.96. Okay, do decimal tak round off karenge, 11,853.96. Okay, 11,853.96. Okay. Here we got number of units purchased, okay, in the answer also they have calculated, okay, you can check here. After that, time period, it's very important because we want annual return and while calculating all these things, we will get the return for the entire period, right? So we have to calculate the time period. Investment was made by P and Q both on 1st April 2006 and redemption was done on 31st March 2013. Here also they have mentioned that redeem on 31st March 2013, right? So calculate the number of years from 2006 to 7, then 8, 9, 10, 11, 12 and 13, okay, up to March 13. It is 7 years, okay? You can calculate by your own, that is 7 years, okay?
After doing all this, after collecting all this information, we will calculate number of units allotted under dividend reinvestment plan. Okay, first of all, date, which is given in the question. See, dividend is given on this date. So this date, that is 15 September 2006. Then next is 31st March 2008. Like that, we have to write the date when if we get the percentage here. Okay, jidhar bhi percentage likha hai, wahi date sirf likhna hai, sab nahi likhna hai. Okay. So here we wrote the date. After that, units outstanding means starting units kitna hai. Jab invest kiya tha to kitna units tha wo likhna hai first of all. So starting units is 11,853.96. Okay. Now I have to find out the dividend amount. Okay. Dividend rate yani ki percentage are given here. Okay. 15, 20 like that. Okay. 15, 20 percentage. So dividend amount, to find out the dividend amount, we required this number of units multiplied by face value. Face value is given in the question in the starting, okay, year 10 rupees 10. Okay, so jo bhi dividend hum log calculate karte hai wo face value pe milta hai, hum log ko pata hai. So number of units multiplied by face value multiplied by 3. 3 means this percentage. Okay, 3 means this is a column number. So first of all, 11,853.96, Mr. P was having this much units. These are the units. I want face value. So multiplied by face value, rupees 10. Okay, so this is the total face value multiplied by dividend rate, that is 15%. So we get the dividend of 17,780.94. Okay, 2 decimal tak point hum log ko likhna hai. So answer will be in rupees. 17,780.94. He got dividend. Okay, this is rupees. Okay, now NAV was on date of dividend is 46.45. Kidhar se mila? See, 46.45. After that 48.10. Like that, just check the dividend percentage and NAV in front of it. Okay, so he got the dividend of this amount. After that, divided by 46.45 is the NAV. So he got the number of units from the dividend, that is 382.80. okay, round off karna hai. So due to this 7, this 79 will get 80. Okay, so 382.80 टोटल यूनिट्स हम लोग को फाइंड आउट करना है. ओके, बुक में किसी किसी जगह पे राउंड ऑफ किया है, किसी जगह पे किया ही नहीं है, और मिस्टेक भी है कुछ, बिकॉज इन दिस कॉलम दे हैव मेंशन हियर नॉट डिवाइड, दे हैव पुट द साइन ऑफ मल्टीप्लाई एंड व्हाइल कैलकुलेटिंग दे हैव डिवाइडेड. ओके, सो सम मिस्टेक्स आर देयर इन द स्टडी मटेरियल, डोंट बी कन्फ्यूज ड्यू टू दैट. एंड दिस राउंडिंग ऑफ इज नॉट अ मेजर इशू, वी हैव टू राउंड ऑफ अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस. नाउ आई हैव टू फाइंड आउट द टोटल यूनिट. सो these were my initial units, and here we got units allotted in dividend reinvestment plan. Okay, so 11,853.96 plus this 382.80. okay, so this is 12,236.76. okay, see, now I will explain next step in Hindi. Okay, so here date is this. जो भी है डेट वो हम लोग ने लिखा है क्वेश्चन में दिया हुआ. उसके बाद हम लोग को चाहिए यूनिट्स आउटस्टैंडिंग. इसका मतलब इधर हम लोग को जो टोटल यूनिट्स मिला है वही हम लोग को कैरी फॉरवर्ड करना है. ओके, सो वी विल कैरी फॉरवर्ड दिस यूनिट्स हियर 12,236.76, बिकॉज ऑन दिस डेट वी आर हैविंग दिस यूनिट्स. ओके, ये डेट पे हम लोग के पास टोटल इतना यूनिट था, इसके लिए हम लोग ने कैरी फॉरवर्ड कर दिया. ओके, अभी हम लोग क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल फेस वैल्यू, टोटल फेस वैल्यू फाइंड आउट करके उसके बाद ये परसेंटेज अप्लाई करना है. सो नंबर ऑफ यूनिट्स मेरे पास 12,236.76 है. ये नंबर ऑफ यूनिट्स है, हम लोग को फेस वैल्यू चाहिए. सो मल्टीप्लाइड बाय 10 मल्टीप्लाइड बाय ये परसेंटेज. सो हम लोग को अमाउंट कितना मिला डिविडेंड का, रुपीज 24,473.52, राइट. एनएवी कितना है, डिवाइडेड बाय 48.10. तो हम लोग को समझ में आएगा कि हम लोग को यूनिट्स कितना मिला था. ओके, 508.80. वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट ध्यान देके करना पड़ता है. सो इनिशियल हम लोग के पास 12,236.76 इतना यूनिट्स था, और अभी 508.80 इतने यूनिट्स है. सो 12,745.56. ओके, इतना हम लोग को मिला टोटल. सो नाउ वी विल कैरी फॉरवर्ड दिस यूनिट्स, 12,745.56. ओके,
मल्टीप्लाइड बाय फेस वैल्यू 12,745.56 मल्टीप्लाइड बाय फेस वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय जो रेट है वो 18%, अमाउंट इज 22,942, ओके 942, राइट। नाउ 22,942 डिवाइडेड बाय 52.05, ओके ये एनए भी हम लोग ने देखा किधर से लिया है, क्वेश्चन से ही लिया है, 440.77, 440.77, ये 8 की वजह से 7 हो गया। नाउ टोटल दैट इज 12,745.56 प्लस 440.77, इट कम्स टू 13,186.33, ओके। आफ्टर दैट नेक्स्ट कैरी फॉरवर्ड दैट इज 13,186.33 मल्टीप्लाइड बाय फेस वैल्यू, ओके दैट इज 10 मल्टीप्लाइड बाय दिस परसेंटेज दैट इज 16%, सो अमाउंट इज रुपीज 21,098.13, ओके 13 राउंड अप का डिफरेंस आंसर में आ सकता है बुक के साथ, ओके 0.13 इतना हम लोग का आंसर आया था, डिवाइडेड बाय एनएवी नंबर ऑफ यूनिट्स दैट इज 389.98, आई होप यू आर गेटिंग मी। आफ्टर दैट दिस यूनिट्स जस्ट टेक अ टोटल, ओके 13,186.33 प्लस 389.98, इट कम्स टू 13,576.31, ओके जस्ट कैरी फॉरवर्ड दिस 13,576.31 मल्टीप्लाइड बाय फेस वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय परसेंट दैट इज 12%, सो अमाउंट इज रुपीज 16,291.57, ओके 16,291.57 डिवाइडेड बाय 55.20 नंबर ऑफ यूनिट्स दैट इज 295.14, दो डेसिमल तक राउंड ऑफ करना है सो 4 हो जाएगा, ओके टोटल 13,576.31 प्लस 295.14 इट कम्स टू दिस मच, ओके 13,871.45, दिस इज पॉइंट 13,871.45, सो फाइनली हमारे पास इतने यूनिट्स है जब हम लोग को रिडम्पशन करना है, ओके ऑन द डेट ऑफ रिडम्पशन मिस्टर पी इज हैविंग दैट मच यूनिट्स, ओके नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द एनुअल रिटर्न, एनुअल रिटर्न तक हम लोग को पहुंचना है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल कैलकुलेट द एनुअल रिटर्न, दिस इज द हेडिंग, नंबर ऑफ यूनिट्स रिडीम्ड यानी कि एट लास्ट हम लोग के पास कितना यूनिट्स था, सो 13,871.45 यूनिट्स अभी अभी हम लोग ने कैलकुलेट किया हुआ है, ओके उसके बाद एनएवी पर यूनिट ऑन 31 मार्च 2013 डेट ऑफ रिडम्पशन, ओके सी 31 मार्च 2013 पे एनएवी कितना था, प्लान एक्स का देखना है वाई का नहीं, 50.10 सो रुपीज 50.10 ये हम लोग के यूनिट्स है, ये हम लोग का एनएवी है, अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग के पास पूरा वैल्यू आ जाएगा, मतलब अमाउंट रिसीव्ड बाय मिस्टर पी, ओके 871.45 मल्टीप्लाइड बाय 50.10 दैट इज दिस मच, ओके सो इसको भी हम लोग दो डेसिमल तक राउंड ऑफ करेंगे, ओके सो दिस इज 6,94,959.65, ओके आफ्टर दैट वी हैव टू कैलकुलेट सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स एट द रेट ऑफ 2%, राइट इन द क्वेश्चन दे हैव मेंशन दैट सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स इज 2%, आफ्टर दैट लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन इज एग्जम्प्ट एंड शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन इज 10%, राइट हियर सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स इज कंपलसरी वी विल कैलकुलेट दैट बट इन केस ऑफ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन सी हियर टाइम पीरियड इज मोर देन 1 ईयर राइट सो 28 फरवरी 2012 और 31 मार्च 2013 लास्ट डिविडेंड हम लोग को इधर मिला और रिडम्पशन इधर हो गया मतलब इन दोनों डेट के बीच में 1 ईयर से ज़्यादा गैप है ओके सो देर इज अ गैप ऑफ मोर देन 1 ईयर सो ऑब्वियसली इट इज़ अ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बिकॉज मोर देन 1 ईयर राइट सो हियर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन इज देयर बट वी विल नॉट कैलकुलेट दैट बिकॉज इट इज एग्जम्प्टेड ओके इफ there is a time period less than 1 year, then we have to calculate short-term capital gain at the rate of 10%. In this question, we don't have any short-term capital gain, okay?
बिकॉज टाइम पीरियड इज मोर देन 1 ईयर, 1 साल से ज़्यादा टाइम हो गया है इन दोनों डेट के बीच में. ओके, इसके लिए हम लोग को कैलकुलेट करना पड़ेगा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, लेकिन नहीं कर सकते क्योंकि दैट इज एग्जम्प्टेड. ओके, सो नहीं करना है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी और शॉर्ट टर्म भी. शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन तो आएगा ही नहीं, लॉन्ग टर्म आएगा लेकिन वो एग्जम्प्ट है, तो क्यों करना है. ओके, सो डायरेक्टली सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन टैक्स दैट इज 2%. ओके, सो हम लोग को कैलकुलेट करना है सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन टैक्स कौन से वैल्यू के ऊपर करना है. ऑब्वियसली यही वैल्यू के ऊपर करना है, दैट इज 6,94,000, दैट इज ग्रॉस रिडम्पशन प्रोसीड पे करना रहता है. ओके, सो 959.65, इसके ऊपर 2%, दैट इज दिस मच. इसको भी 2 डेसिमल तक राउंड ऑफ करना है, दैट इज 13,899.19. ओके, माइनस करना है सो ब्रैकेट डालेंगे. दैट इज 6,81,060. ओके, राउंड ऑफ करेंगे अभी अगेन, रुपीज़ 6,81,060.46. ओके, 60.46. आफ्टर दैट इनिशियल इन्वेस्टमेंट हम लोग को रिटर्न चाहिए, इतना उसको टैक्स वगैरह सब माइनस करके मिला, लेकिन उसमें से उसने कितने इन्वेस्ट किया था वो माइनस करना है. ओके, सो मिस्टर पी इज गेटिंग आफ्टर डिडक्टिंग टैक्स एंड ऑल दिस मच अमाउंट, बट ही हैड इन्वेस्टेड 5 लाख, सो वी विल चेक द टोटल रिटर्न. सो ही इज गेटिंग 6,81,060.46 एंड ही हैड इन्वेस्टेड 5 लाख, सो ही इज नेट, ही इज रिसीविंग नेट अमाउंट दैट इज 1,81,060.46. ओके, नेट अमाउंट इज दिस मच. वी वॉन्ट रिटर्न परसेंटेज, सो ही इज गेटिंग रिटर्न 1 रुपीज, 1,81,060.46 ही इज गेटिंग. वी वॉन्ट परसेंट, सो मल्टीप्लाइड बाय 100 डिवाइडेड बाय इनिशियल इन्वेस्टमेंट वॉज 5 लाख, सो वील गेट द रिटर्न परसेंटेज. ओके, सो मल्टीप्लाइड बाय 100 डिवाइडेड बाय 5 लाख, दैट इज 36.21%, राइट. बट दिस इज फॉर 7 ईयर्स बिकॉज इन्वेस्टमेंट पीरियड वॉज 7 ईयर्स, राइट. वी डोंट वॉन्ट 7 ईयर्स, वी वॉन्ट फॉर पर एनम. सो दिस इज टोटल फॉर 7 ईयर्स, वी वॉन्ट पर एनम. सो टोटल हम लोग का 36.21% पूरे 7 ईयर्स का आया है, हम लोग को सिर्फ 1 ईयर का चाहिए. सो हम लोग डिवाइड बाय 7 ईयर्स करेंगे तो पर एनम मिल जाएगा. ओके, 2 डेसिमल तक राउंड ऑफ, दैट इज 5.17%. ओके, क्लियर है. सो इधर हम लोग का प्लान एक्स का हो गया, अभी प्लान वाई का. प्लान वाई इज़ बोनस प्लान, सो बाकी डेटा सिमिलर वे में ही लिखना है. सो प्लान इज बोनस प्लान, दैट इज मिस्टर क्यू का हम लोग कर रहे हैं. अमाउंट इन्वेस्टेड 5 लाख, बोथ हैव इन्वेस्टेड सेम अमाउंट. आफ्टर दैट एनएवी 0, इसका डिफरेंट दिया हुआ है. ओके, सी प्लान वाई का एनएवी 0 35.02 दिया है, तो हम लोग ने लिखा अभी नंबर ऑफ यूनिट्स हम लोग को कैलकुलेट करना है सेम वे में. अमाउंट इन्वेस्टेड 5 लाख डिवाइडेड बाय एनएवी वॉज 35.02, सो 5 लाख डिवाइडेड बाय 35.02, नंबर ऑफ यूनिट्स दैट इज 14,277.56. ओके, 0.56, राइट. नाउ टाइम पीरियड दोनों का सेम है क्योंकि सेम भी दिन पे उसने भी और इसने भी इन्वेस्ट किया था, तो 7 ईयर्स. ओके, आफ्टर दैट सेम हम लोग को इसका भी नंबर ऑफ यूनिट्स, बोनस का वगैरह सब फाइंड आउट करना है. सी बोनस के डेट्स अच्छे से देखना है, 28 जुलाई 2007 लाइक दैट, 31 अक्टूबर 2008 लाइक दैट. हम लोग ने जो डेट्स है वो 4 ही है, इधर वही लिखा हुआ है. अभी नंबर ऑफ यूनिट्स आउटस्टैंडिंग यानी कि स्टार्टिंग वाला कितना यूनिट्स है उसके पास, 14,277.56 जो हम लोग ने ही कैलकुलेट किया हुआ है. ओके, उसके बाद नंबर ऑफ बोनस यूनिट्स कितना मिला, सी रेशियो दिया हुआ है बोनस का. ओके, 1:6. ओके, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कैन नॉट अंडरस्टैंड दिस रेशियो. ओके, सिंपल है, लॉजिक क्या है, जिसके पास 6 ओल्ड शेयर्स है उसको, शेयर्स यानी कि यूनिट्स इधर, सो 6 ओल्ड यूनिट्स है उसको 1 यूनिट मिलेगा. ओके, बोनस यूनिट्स आर अ फ्री यूनिट्स. ओके, सो कंपनी विल नेवर गिव यू 6 यूनिट अगेंस्ट द 1 यूनिट. ओके, अगर आपके पास एक ही यूनिट है तो कंपनी आपको 6 यूनिट्स देगा क्या, ये फोकट का है, मतलब फ्री का है, तो कभी भी ऐसा कंपनी नहीं करेगा. इफ़ यू आर हैविंग 6 देन यू विल गेट 1. ओके,
आपके पास अगर 6 यूनिट्स है तो आपको 1 मिलेगा, ऐसा इसका इंटरप्रिटेशन है. ओके सो क्या दिया हुआ है, सी हम लोग के पास अगर 6 यूनिट्स है, ओके 6 यूनिट्स है तो हमको कितना मिलेगा, एक यूनिट मिलेगा. ओके हमारे पास टोटल कितना यूनिट्स है, 42, 7.56 यूनिट्स. तो फाइनली हमको कितना मिलेगा, ओके वी आर हैविंग 6 यूनिट देन वी विल गेट द 1 यूनिट राइट, बट इन एक्चुअल वी आर हैविंग 14,276.56 यूनिट्स. सो हाउ मच विल गेट द यूनिट्स, ओके जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई. 42 यानी कि 14,277.56 मल्टीप्लाइड बाय 1 डिवाइड बाय 6 वी विल गेट 2,379.59. ओके इतना यूनिट्स हमको मिलेगा. सी फर्स्ट ऑफ ऑल आंसर हम लोग चेक करेंगे. ओके अभी हम लोग को क्या चाहिए, टोटल यूनिट्स. इनिशियली मिस्टर क्यू वॉज हैविंग 14,277.56, ही इज गेटिंग 2,379.59. ओके सो टोटल इज 16,657.15 टोटल यूनिट्स. ओके जस्ट कैरी फॉरवर्ड दिज यूनिट्स हियर, सो 16,657.15. ओके नाउ अगेन वी विल चेक द रेशियो विच इज गिवन इन द क्वेश्चन, इट इज नाउ 1:8. ओके इट मीन्स इफ वी आर हैविंग 8 यूनिट्स वी विल गेट 1 यूनिट, बट वी आर हैविंग ऑन दिस डेट दैट इज 16,657.15 यूनिट्स देन वी विल गेट हाउ मच यूनिट्स, ओके 16,657.15 मल्टीप्लाइड बाय 1 डिवाइड बाय 8 दैट इज 2,082.14 यूनिट्स. जस्ट टेक अ टोटल, इनिशियली ही वॉज हैविंग 16,657.15 प्लस ही इज गेटिंग 2,082.14 सो टोटल इज 18,739.29. ओके आफ्टर दैट कैरी फॉरवर्ड दैट इज 18,739.29. नेक्स्ट रेशियो इज 1:11. इट मीन्स इफ यू आर हैविंग 11 यूनिट्स यू विल गेट 1 यूनिट, बट एक्चुअली वी आर हैविंग 18,739.29 यूनिट्स देन हाउ मच विल गेट, क्रॉस मल्टीप्लाई विल गेट द यूनिट्स राइट. सो हियर 18,739.29 मल्टीप्लाइड बाय 1 डिवाइडेड बाय 11 दैट इज 1,703.57. ओके टेक अ टोटल 18,739.29 प्लस 1,703.57. ओके सो वी विल गेट टोटल 20,442.86 दिस मच यूनिट्स. नाउ वी विल कैरी फॉरवर्ड दिस 20,442.86. Now last ratio that is 1:12. If you are having 12 units, you will get 1 unit. We are having total 20,442.86 units. Right? Then total how much units? Okay. So 20,442.86 plus sorry multiplied by 1 divided by 12. That is 1,705. Same as like this, same. Okay, just take a total 20,442.86 plus 1,703.57. So total units 22,146.43. See, 22,146.43 we are getting correct answer. Now we have to calculate the annual return percentage as we have calculated in same that plan X. Okay, so number of units redeemed that is 22,146.43 units we have calculated multiplied by NAV per unit on 31st March. Okay, so let's check. See, 31st March mein plan Y ka NAV 34.10 hai. Okay. So rupees 34.10, okay
146.43 मल्टीप्लाइड बाय 34.10, राइट। सो रुपीज 755,193.26, ओके 193.26 इतना हम लोग का आ गया। ओके अभी अभी हम लोग को सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स इस पे निकलना है। ओके सो 755,193.26 मल्टीप्लाइड बाय 2%, दो डेसिमल तक लेना है। सो माइनस करेंगे रुपीज़ 15,103.87, ओके सो नेट प्रोसीडिंग्स मिलेगा 755,193.26 माइनस 15,103.87, नेट प्रोसीडिंग्स दैट इज 7,40,089. दिस इज द नेट प्रोसीडिंग एंड वी विल माइनस नाउ इनिशियल इन्वेस्टमेंट विच वॉज मेड बाय मिस्टर क्यू दैट इज 5 लाख। सो माइनस 5 लाख विल गेट रुपीज 2,40,089.39, ओके 2,40,089.39। आफ्टर दैट सी 2,40,089.39 एग्जैक्ट करेक्ट आंसर। नाउ जस्ट वी हैव टू टेक अ परसेंटेज, कैलकुलेट द परसेंटेज। सो टोटल रिटर्न इज 2,40,089.39 divided by initial investment was 5 lakh and we want percentage, so multiplied by 100, okay, so multiplied by 100 divided by 5 lakh, that is 48.2 decimal tak lenge, yani ki 02, okay, 48.02, lekin ye jo total hai, wo total period ka hai, yani ki 7 years ka hai, so 42.02%, this is for 7 years, we want just for 1 year, so divided by 7, that is 6.86%. 6.86%, let's check 6.86%, so it is correct. So after comparing these two plans, I think better plan is this because we are getting more return, annual return. Okay, now in this part also we will not calculate the short term capital gain because last bonus we got on 28th February and the time period between these two dates is more than 12 months. So more than 12 months इसका मतलब long term capital gain जो exempt है, so long term capital gain भी नहीं calculate करना पड़ेगा और short term भी नहीं, क्योंकि short term के लिए time period तो ज़्यादा हो गया, यानी कि long term में चला गया है, so long term नहीं करेंगे क्योंकि exempt है, okay? So we got the answer. So here we have completed illustration number 27.